हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल जॉब तक ज्ञान पर। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं असम राइफल में आई हुई भर्ती के बारे में। तो दोस्तों बता दें आपको, असम राइफल में टोटल 96 पदों पर भर्ती का नोटिफिकेशन जारी हो गया है, जिसके लिए अप्लाई डेट 22 जनवरी 2023 लास्ट डेट होने वाली है। दोस्तों आप देख सकते हो एडवर्टाइजमेंट, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दोस्तों यह भर्ती रिलेशन वालों के लिए होने वाली है। दोस्तों वैकेंसी की बात कर ले तो राइफलमैन जीडी के लिए 81 पद होने वाले हैं, हवलदार के लिए 1 पद। दोस्तों वारंट ऑफिसर आरएम के लिए 1 पद होने वाला है, वारंट ऑफिसर ड्राफ्टमैन के लिए 1 पद होने वाला है, राइफलमैन